اب آپ چاہیں تو ہم سے اپنی کتاب کی آڈیو بک بنوا کر دنیا میں موجود ہزاروں سامعین تک کتاب پہنچا سکتے ہیں۔ زیادہ جانکاری کے لیے نیچے دیے گئے میل آئی ڈی پر ہم سے رابطہ کریں۔ شکریہ۔ زہرا قمر کی کتاب کچی نیند کے خواب۔ انتساب: میرے ابو کے نام جن کی محبت میرا اعتماد ہے، میری امی کے نام جن کی گود سے میرا وجود ہے، میری رہنما مسز فیروزہ سعید کے نام جو میرے دل کے بہت قریب ہیں۔ غزل: کچی عمر میں کچی نیند کا خواب ہو تم، پیار کا پہلا لمحہ پہلا باب ہو تم سے دل کے بند دریچے کھلتے ہیں، چاہت کے احساس پہ میری کتاب ہو تم، مجھے پتا ہے تمہیں پتا ہے پھر بھی کیوں، یوں ہی بات بڑھائی کتنے خراب ہو تم، دھوپ میں سر پر جیسے بادل آ جائے، طاق شبوں کی ایک دعا کا جواب ہو تم۔ غزل: اے مسافر میرا دل سرائے نہیں، اس نگر میں جو آئے وہ جائے نہیں، بن کے ایندھن رگوں میں سمائے مگر، شعلہ عشق دل کیوں جلائے نہیں، جان دے کر بھی میں اس کی ہو جاؤں گی، کہہ دو لوگو اسے آزمائے نہیں، وہ نہ رانجھا میرا ہے نہ میں ہیر ہوں، کوئی امید مجھ سے لگائے نہیں۔ غزل: احساس چپ کدا ہے سو آہستہ بولیے، دھڑکن میں رابطہ ہے سو آہستہ بولیے، اتنا رہے خیال کہ نازک مزاج ہوں، دل میں کوئی بسا ہے سو آہستہ بولیے، یوں بے حجاب خواب کے منظر کو دیکھ کر مہتاب چھپ گیا ہے سو آہستہ بولیے، خاموشیوں میں وقت گزاریں گے ساتھ ہم، شبزاد رت جگہ ہے سو آہستہ بولیے، آنکھوں کے وار ہوں کہ محبت کی بات ہو، دل کا کیا دھرا ہے سو آہستہ بولیے۔ غزل: جہاں میری آنکھوں سے آنسو گرا ہے، وہاں ایک ننھا دیا سا جلا ہے، فقط میری صورت پہ حیران ہو تم، کہاں تم نے میرا فسانہ سنا ہے سمندر میں دولت بھری ہے، سو میں نے بھی ساحل سے موتی چنا ہے، بالآخر ہوا میں وہ زم ہو رہے گا کہ خوشبو سے میں نے جو سپنا بنا ہے۔ غزل: دسمبر کی رت بھی رلانے لگی ہے، ہمیں یاد کیا کچھ کرانے لگی ہے، اسٹیشن پہ بچپن کی وہ ریل گاڑی ہمیں بھیڑ میں چھوڑ جانے لگی ہے، محبت سے تنہائیوں میں ہوں گمسم، یہی کیفیت دل کو بھانے لگی ہے، جنوں سے کشیدہ سکون مل رہا ہے، یہ وحشت میرا غم گھٹانے لگی ہے، یہی بندگی حاصل زندگی ہے، دعا خود لبوں تک ہی آنے لگی ہے۔ غزل: جانے یہ اضطراب سا کیا ہے، ایک دھندلکا ہے خواب سا کیا ہے، کچھ گلے کچھ شکایتیں ہم سے، یہ حساب و کتاب سا کیا ہے، کس طرح طول گفتگو کو دیں، مختصر سا جواب سا کیا ہے، چاند راتوں کو عہد پر ڈالا، اوج پر ماہتاب سا کیا ہے۔ غزل: زندگی میں ایسے پیمانے کہاں سے آ گئے، پھر کتابوں میں یہ افسانے کہاں سے آ گئے، گفتگو میں ایسی تمثیلیں ضروری تو نہیں، استعارے اتنے بیگانے کہاں سے آ گئے، کوئی پوچھے وہ رعونت اور تکلف کیا ہوا، دل کا رشتہ آپ دہرانے کہاں سے آ گئے، اس قدر گہری محبت تو ہمیں خود سے نہ تھی، یہ بہانے پیار کے جانے کہاں سے آ گئے۔ غزل: جیون کے لمحے لمحے میں شامل ہونے دو،
مجھ کو اپنے ساتھ رکھو، یوں کامل ہونے دو۔ جلوت میں یہ آنکھیں کب تک بھید چھپائیں گی؟ خلوت میں تم بادل جیسی جھلمل ہونے دو۔ اپنی قربت سے تم بدلو سارے منظر کو، شب کی تاریکی کو میری محفل ہونے دو۔ عشق میں گھرتی جاؤ تم یوں عشق سمجھتی جاؤ، عشق میں جو کچھ حاضر ہے وہ غافل ہونے دو۔ بند آنکھوں سے بھی یہ رستہ منزل پاتا ہے، اندر کا یہ شور شرابہ باطل ہونے دو۔ غزل۔ کانچ کی ایک عمارت بنائی گئی، بارش سنگ سے پھر گرائی گئی۔ ایک ناری روایات کے نام پر جیتے جی مار ڈالی ستائی گئی۔ زندہ درگور کتنی کنیزیں ہوئیں، گھر کی دیوار جن پر اٹھائی گئی۔ تیرگی کر کے جشن چراغاں کیا، ایسی عیاری کیسے سکھائی گئی۔ بے خبر تھے سبھی شہر لا علم تھا، آئینے میں جو صورت دکھائی گئی۔ غزل۔ کیوں کوئی بات دل گدگداتی نہیں، کھو چکی جو ہنسی لب پہ آتی نہیں۔ میں مجسم تیری ہوں تیرا عشق ہوں، جانے کیوں عاشقی مجھ کو بھاتی نہیں۔ تیری چوکھٹ پہ مجھ کو سکون ہے بہت، پھر بھی وحشت میرے دل سے جاتی نہیں۔ وصل کے کرب کا مجھ کو احساس ہے، ہجر کی بات بھی اب رلاتی نہیں۔ غزل۔ یاد اس نے کیا ہے کیا تو سہی، غیر ہو کے ملا ہے ملا تو سہی۔ جس کی عادت تھی سلگائے رکھنا مجھے، آج خود بھی جلا ہے جلا تو سہی۔ جس کی بڑھ بڑھ کے بولی لگائی گئی، مہنگے داموں بکا ہے بکا تو سہی۔ وہ ہمیشہ خزاؤں کی زد میں رہا، زرد ہو کے کھلا ہے کھلا تو سہی۔ غزل۔ منزل میری دور ہے لیکن ساتھ نہ چھوڑو میرا، تم کہتے تھے دیا جلے گا ہوگا بہت اندھیرا۔ رات کی رت میں چاند کھلیں گے لمحے ساری چاندی، دھند چھٹے گی دور تلک تو ہوگا نیا سویرا۔ رات کی رانی مہکے جیسے میں راجا کی رانی، پیار کا غنچہ مہکے مجھ میں کھل جائے من میرا۔ عشق کہانی میں آہنگ تھا سچا رنگ سنہرا، اس کے صفحوں کو لوگوں نے کیسے آن بکھیرا۔ غزل۔ چاہت میں بھی نفرت کی گنجائش رکھی ہے، تم نے ہر جذبے کی ایک پیمائش رکھی ہے۔ تم تو مذاق میں کب سے اپنا کہنا بھول گئے، میں نے اپنے سے بڑھ کر فرمائش رکھی ہے۔ لہجے کا برتن ہی چغلی کھاتا پھرتا ہے، میرے لیے تم نے دل میں کیا خواہش رکھی ہے۔ دور نہیں رہ پائیں گے ایک دوجے سے ہم تم، ہم نے ایک دوجے میں اپنی رہائش رکھی ہے۔ نظم۔ روشنی کی دعا۔ میرے اللہ تعالی، میں ایک خاموش دعا بنی ہوئی ہوں۔ میری آنکھوں کے جگنو سو گئے ہیں، میری زبان سے لفظ نہیں بنتے۔ شاید کوئی سیاہی میرے دل میں ہے، میرے اللہ میری دعا کو راستہ چاہیے، روشنی چاہیے، آسماں تک رسائی چاہیے۔ نظم۔ اسنو وائٹ۔ میری سمندر محبتیں کوزے میں سمٹ گئی ہیں، میری سمندر محبتیں کوزے میں سمٹ گئی ہیں، یا میری محبت کی ساری وسعتیں ایک اسیری بھگت رہی ہیں۔ میں اپنے الفاظ پر پہرا دے دے کے تھک گئی ہوں۔ میں کوئی خواہش کرنا چاہتی ہوں، مگر مجھے اس کی حیت نہیں پتہ، گر پتہ ہے تو بھی نہیں پتہ۔ میرے احساسات پہ کسی پوائزنس ایپل کا اثر ہے، میں ہی اسنو وائٹ ہوں،
और तुम्हारे उन आंसुओं की चाह में हूँ जो मेरे लिए हैं, जिनमें मेरी जिंदगी पिन्हा है। नज़्म सबाओ सुलैमा। तुम्हें लगता है कि वो सादा है, मुझे लगता है कि वो सादा है। तुम मर्द हो, तुम्हारे बस में रंग होंगे, तुम्हारी दस्तरस में रास्ते होंगे। तुम्हें लगता है, मुझे लगता है। तुम्हारे पास तख्ते सुलैमा है। तुम चाहते तो सबा को दलील दे देते और वो अपने बातिल माबूद छोड़ देती, अपनी सरहदें मिटा देती, तुमसे रंग ले लेती, तहजीब ले लेती, मगर तुम्हें पता ही नहीं चला। तुमने उसे हारूतो मारूत के वसावस में कहीं फंसा दिया। सबा जंगल में उल्लू ढूंढ रही है। नज़्म खिज़ां का मौसम। अब खिज़ां को गम का मौसम नहीं कहना। खिज़ां तो एक हरे रंग को कई रंगों में बदलती है। नीले आसमां के नीचे सुर्ख, पीले, खाकी, गुलाबी पत्ते खुदा की बड़ाई बयान करते हैं, खुदा का हुक्म बजा लाते हैं, ज़मीन को जरखेज़ करते हैं, नई कोंपलों का रास्ता हमवार करते हैं, आने वाली बहार से पहले खाक से मुज़ाकरात करते हैं। अब खिज़ां को इल्ज़ाम नहीं देते। ये रंगों का मेला है, खुदा की रहमत है। नज़्म यूं ही मुस्कुराती फिरती है। यूं ही मुस्कुराती फिरती है, लड़की थोड़ी पागल है। यूं ही मुस्कुराता फिरता है, लड़का थोड़ा पागल है। नज़्म जवाब दो। मेरी मोहब्बत का मोहब्बतों से, मेरी शिद्दत का शिद्दतों से, मेरे जुनूं का जोश से जवाब दो। मैं चाहती हूँ जिंदगी हम में रवां रहे, दर्द मुसलसल की मुसलसल दवा रहे, शबो रोज़ के हुजूम में कुछ वक्त दिल के नाम रहे, जब न तुम्हें काम रहे न मुझे कुछ और याद रहे। नज़्म तन्हाई आओ आज तुम्हें मनाएं। तन्हाई आओ आज तुम्हें मनाएं। कहते हैं तुम्हारे हल्के में इंसान का चेहरा वो कहता है जो उसका बातिन होता है। तन्हाई मुझे देखो, एक कर्ब दिल को मुसलसल ज़र्ब लगाता है, आँखों तक धुआं सा आता है, लेकिन मुझ में ही महसूर रहता है। तुम्हारी जुदाई में ऐसी हो गई हूँ। नज़्म हम सुखन। ये नज़्म मैंने शायरा मैमूना अंजुम के लिए सन 2017 में लिखी। तुम्हारे और मेरे दरमियान से वक्त कहीं फिसला नहीं, न मौसम बदले हैं न उम्र बीती है, हर चीज़ वहीं की वहीं है। मैंने तुम्हें कहीं आलमे अरवाह में वक्त बहने से पहले जान रखा था, ढूंढ रखा था। नज़्म बुर्का। सन 2000 जद्दा मुशायरे में अफसाना निगार मिसिस फ़िरोज़ा सईद का बुर्का लापता होने पर फिलबदी। वो बुर्का जो जान से भी अजीज़ था मुझे, मुशायरे की भीड़ में हाय किधर गया। दुकानदार ने कहा था साथ निभाएगा, वो गारंटी वाला कागज़ हाय किधर गया। नज़्म उमंग। फूलों के सिंहासन पर जब शबनम रक्सा होती है, रख्शो अब्र की पैकार जब फलक पर अफशां होती है, सबा मुझे तू उड़ा ले जाना मेरी सखियों के संग, पर्वत से धरती तक जब बिखरे हों धनक के रंग, जब झरने साज बजाते हों, पंछी नगमे गाते हों, अर्ज़ो समा जब सारे तमगे अपने सीने सजाते हों, सबा मुझे तू उड़ा ले जाना मेरी सखियों के संग, गुलशन गुलशन हमें फिराना बन के तू औरंग, रिमझिम रिमझिम अब्र बरसे, कभी बिजली हमें डराने आए, कभी काली रात में तेज पवन अपने राग सुनाने आए, फिर मेरा अल्लाह जुगनू भेजे चंदा झलक दिखाने आए, कुछ भूले बिसरे मासूम लम्हे अपना साथ निभाने आए, सबा मुझे तू उड़ा ले जाना
मेरी सखियों के संग पीतो मीत के एक नगर की मुझको है उमंग। नज्म। हमसे बिछड़ गए हो, तुम कितना बदल गए हो। अंदाज में सर्द मेहरी, लफ्ज़ों में चुभन, बनावटी गुफ्तगू। तुम्हारे ख्याल बदल गए, तुम्हारे ख्वाब बदल गए, तुम्हारे हम सफ़र बदल गए। वो चीज़ें जिन्हें तुम मोतबर समझते थे वो सब ही बदल गईं, जिनमें रिश्ते भी शामिल थे। नज़्म। रकाबतें अदावतें। रकाबतें अदावतें ये हसद ज़ादियाँ मोहब्बतों के ख़ेमों में, इश्क की अरूस गाहों में जो आकर बैठती हैं तो मसहरियों के गुल सारे शरर फिशा हो जाते हैं। ये हसद ज़ादियाँ ख़ेमे जला देती हैं। नज़्म। मेरे दिल विच पीड़ मथला, मेरे दिल में दर्द दो जानू यूं सर झुकाए बैठा है कि जैसे अपने होने पर खुद ही बहुत शर्मिंदा है कि किस बेहिस में डेरा डाला। बेहिस मुझको कहने वाले कहते हैं तो कहते रहें, मेरी आंखें देख चुकी हैं दर्द, मेरे कान सुन चुके हैं बहुत। मैंने सूरज हाथ में थामा, मेरे हाथ जले, मेरा दिल जला, मेरे सारे हवास थक गए। नज़्म। तीसरी जंगे अजीम। सारे लड़ मरोगे तो दुनिया में रहेगा कौन। मुल्कों पे हुकूमत करने वालों लोग कहाँ से आएंगे। कहते हैं कि अलम हमारा जुल्म के खिलाफ उठा है। किस अमन की खातिर लोगों को खून नहलाओगे, किस अमन की खातिर नस्लें तुम सुलगाओगे। सारे लड़ मरोगे तो दुनिया में रहेगा कौन। मुल्कों पे हुकूमत करने वालों लोग कहाँ से आएंगे। नज़्म। हदिया। अगर मोहब्बतें दरख्तों पे लगतीं तो मैं हर रोज़ तुम्हें रोशनी की बिसात बिछने से पहले शबनम में भीगी बरगोपात की क़बा भेजती। नज़्म। सोचती हूँ अधूरी बातें करना छोड़ दूँ कि मुझे लगने लगा है तुमने मेरी पहेलियाँ बूझना छोड़ दी हैं। सोचती हूँ हर बात पे तुम्हारी समत देखना छोड़ दूँ कि तुम्हें मेरी नज़र की हिद्दत का एहसास नहीं रहा। सोचती हूँ मोमिन के उस मिसरे का पास नहीं रहा। सोचती हूँ अपनी कमज़ोरियाँ और नादानियाँ तुम पे ज़ाहिर करना छोड़ दूँ कि तुम बहुत सी जुज़वी चीज़ें मुकम्मल देखने लगे हो। सोचती हूँ अपनी सोच तुम पे ज़ाहिर करना छोड़ दूँ कि हमारा एतबार उस बात की नज़र हो गया, वो बात अनहोनी सी, वो बात जो हम में होनी थी। नज़्म। मुझे तुमसे और कुछ नहीं चाहिए। बस मुझे मेरी पहली सी शोखी, मेरी खनकदार हंसी, मेरे ख्वाब, मेरी नादानियाँ, मेरे ख्याल लौटा दो। मुझे मेरा मिजाज लौटा दो। मेरी बेअतबारी को एतबार दिला दो। और कुछ नहीं चाहिए तुमसे, और कुछ नहीं चाहिए। ये वहशत गले लगाकर, वीरानी आँख में बसाकर मैं खुश कब हूँ। नज़्म। नया साल। कब एहसास होता है बरस बदल जाने का। बस यूं लगता है जैसे सब ख्वाब था। बीता हर लम्हा खार था या गुलाब था, सब एहसास था। ज़िंदगी की कोख से फ़लसफ़े जन्म लेते हैं, पर फ़लसफ़ों की पगडंडियाँ ज़िंदगी तक कब जाती हैं। नज़्म। मसलहत। गर खामोश हूँ तो ज़रूरी नहीं कि तुम्हारी बात से मुत्तफ़िक़ भी हूँ। तुम रायगा अपनी फ़तह का जश्न मना रहे हो। नज़्म। बैरियर। इस वक्त अहले ज़मीन से कोई भी मेरे दुख का मदावा नहीं कर सकता। कोई मेरी तन्हाई बांट नहीं सकता। कोई मुझे समझ नहीं सकता। और जब कोई मुझे समझता नहीं है तो मैं अपनी ही ज़ात में गुम हो जाती हूँ। हलचलें सब खामोश हो जाती हैं, मैं चुप हो जाती हूँ और बात बेबात एक नासमझी के आलम में
ایک کھوکھلی مسکان میرے لبوں پر پھیل جاتی ہے۔ نظم دا بوائے وتھ بیئرڈ۔ مسجد سے آتی ہوئی قرت کی جاں پرور آواز مجھے تمہاری یاد دلا گئی، شاید اس لیے کہ تمہارے چہرے پہ اسلام کی چھاپ ہے۔ اے روشن آنکھوں والے باریش لڑکے، مجھے احساس ہے کہ لوگ تمہیں اس غلطی کا احساس دلاتے ہیں جو تم نے کی ہی نہیں۔ اے روشن آنکھوں والے باریش لڑکے، مجھے تم سے یہ کہنا ہے کہ اتباع سنت کے اس راستے میں میرے اللہ نے چاہا تو مجھے تم اپنا ہمدم پاؤ گے۔ نظم انجن۔ بھاپ جب بڑھ جاتی ہے تو نتیجتاً میرے خد و خال حرکت میں آ جاتے ہیں، میری آواز میں درستگی آتے آتے دب جاتی ہے، وہ رند جاتی ہے، میری آنکھیں تپنے لگتی ہیں، میری سانسیں جلنے لگتی ہیں اور میرے اندر شکست و ریخت بڑھ جاتی ہے۔ نظم فیصلہ۔ محبت کوئی بھیک نہیں جو کسی کشکول میں ڈال دی جائے، محبت نہ ہی نقدی ہے جو اسلحے کے زور پر لے لی جائے۔ میں چپ ہوں، تم بھی چپ رہو، ہمارے درمیان رحمان فیصلہ کرے گا، رب فیصلہ کرے گا۔ نظم عید کی ایک نظم۔ اندلیب سوگوار بیٹھی ہے، تتلی ماتم کرتی ہے، کلی کلی اداس ہے، ہر گل کے لب پہ حسرت ہے، ہر غنچہ نئی امید کے ساتھ ہر جانب ہی کچھ دیکھتا ہے، پھر کسی خار پہ سر ٹکا کر دھیرے سے کہتا ہے، اب کے بار بھی چاند کی پریاں نہ اپنے پر پھیلائیں گی، اب کے بار بھی وصل کا سورج ہجر کے دیو کے شکنجے میں ہے، اب کے بار بھی دید نہ ہوگی، اب کے بار بھی عید نہ ہوگی، پھر تتلی ماتم کرتی ہے، پھر کلی کلی اداس ہے۔ نظم حد۔ چاند چھوا کب جاتا ہے، اے سرپھری لڑکی، چاند چھوا کب جاتا ہے، گھٹتی بڑھتی تاریخوں کا یا رات پہ روب ڈالے ثابت ہو، یا رات سے روٹھ کے بیٹھا ہو۔ اے سرپھری لڑکی، کون سی سوچ تمہیں مرتکز کر کے بگولا بناتی ہے، ایک نقطے سے ابھارتی ہے، اپنی حد میں رہنا سیکھو۔ چاند چھوا کب جاتا ہے۔ نظم آنکھوں کے گرد سیاہ حلقے۔ آنکھوں کے گرد سیاہ حلقے، شکن زدہ لباس، الجھی زلف اور الجھا چہرہ، الجھے مکین اس دل کے بے اعتبار ہر ایک پہرا، پھر کھوئی مسکان کے غم میں کتنا ہنستا ہے وہ، جیسے کوئی خالی برتن زیادہ بچتا ہے، بات حجاب میں رکھ کے کتنا خوش ہوتا ہے، جھوٹ وہ کہتا ہے، اندر سے دکھتا ہے۔ نظم سرکمفرنس۔ اتنا سفر طے کر چکنے کے بعد بھی اسی ایک نقطے پہ آ جاتی ہوں، ابھی تک ہاتھ خالی ہیں اور دامن میں نے گرد سفر سے بھر لیا ہے، اور بڑی بھاری ہو گئی ہے یہ گرد کہ میں بوجھل قدموں پہ انحصار کا ارادہ ترک کر کے اپنے وجود کو گھسیٹ رہی ہوں۔ کوئی تو لمحہ مرہم ہو، کوئی تو کردار مسیحا ہو۔ نظم کچھ سوچا نہیں جاتا، خیال کھو گئے ہیں، کچھ کہا نہیں جاتا، الفاظ کھو گئے ہیں، جوش کے دریا نہروں میں بٹ گئے ہیں، شوخی کے قافلے خاموشی سے لٹ گئے ہیں، سارے جوار بھاٹے اٹھ اٹھ کے سو گئے ہیں، کیا ہوا کرتے تھے ہم کیا ہو گئے ہیں، کسی بات پر بھی دل دھڑکتا نہیں ہے اب، کسی بات کی بھی خواہش کرتا نہیں ہے اب، بارش کی آرزو فقط کسک رہ گئی ہے، موسم، کتابیں، غزلیں سب ہوا ہو گئے ہیں، نہ خوش پوش رہے ہیں نہ خوش گفتار رہے ہیں، کہیں دل نہیں لگتا اور نہ بیزار رہے ہیں،
अपनी ज़ात के गिर्द एक जाल बन गए हैं, कुछ नाम नहीं जिसका वो हाल बन गए हैं। नज़्म ख़ते मुनहनी। वो कहता है कि उसकी सारी ज़िंदगी मुतवाज़ी उसूलों के बीच है। नज़्म बाअदब। अरे लड़की, दर्द तो दर्द ही होता है, मगर इस दर्द को मत मनाओ, कहीं रख कर इसे भूल जाओ। जब तन्हाई तुमसे कहे लाओ वो दर्द ज़रा यादा कर लें, अहद रफ्ता को ताज़ा कर लें, आओ हाल को एक खुमियाजा कर लें। तन्हाई को बाअदब कह दो, नहीं अभी नहीं। नज़्म मेरे दिल की इस किताब को। मेरे दिल की इस किताब को अनपढ़ मौसम में न खोल, तू मुझसे अज़ियत न बोल। नज़्म बेबसी। न कोई दस्तक न कोई आहट, किस कदर तहजीब से ना आशना हो तुम, कि जब चाहो ख्वाबों में चले आते हो। कैसा जब्र है ये कि जब चाहो मेरी सोच पे कब्जा कर लेते हो। चाहते क्या हो कि मैं अपने तमाम लम्हे तुम्हारे नाम कर दूं? तो सुनो, पागल नहीं हूं मैं, मगर तुम मुझे पागल कर देते हो, मैं क्या करूं। नज़्म इश्क की शिद्दत टूट गई है, दर्द की शिद्दत टूट गई है। ये ठहरा ठहरा जहां सारा, क्या हर चीज़ की आदत पे दिल ठहर गया अब। दिल में फड़फड़ाने वाले इश्क परिंदे को क्या अब आज़ाद कर दूं? क्या बदन से ये रोग कशीद कर दूं और मोहब्बत को गले लगा लूं? मोहब्बत मोतदल जज्बा है, अक्लो फ़हम का अलमबरदार, ऐ इश्क तेरा मैं क्या करूं। नज़्म सूरज। सारी बातों को छोड़ो, जिंदगी दो लफ्ज़ों में, अंधेरा उजाला ही तो है। तुम बस इतना जान लो, मैं अंधेरों से खाइफ नहीं, मेरे पास दुआ का सूरज है। नज़्म इश्क रब्दा। इश्क सच्चा इश्क रब्दा, कदे मेरे वेड़े वस जावे, मेरे दिल दे जाले लह जावन। नज़्म चांद से नाराज़। चांद से नाराज़ लड़की, चांद को पत्थर मारोगी? अरे पगली, चांद बिना है काली रातें, चांद बिना है गज़ल अधूरी, शेर अधूरा नज़्म अधूरी। उसके मशरिक़ मग़रिब में, उसके शुमाल जुनूब में कई सितारे रहते हैं, समत का तायुन करते हैं, चांद को साबुत रहने दो। ये हरजाई दूर ही अच्छा, कभी कटकट जाता कभी बढ़ बढ़ जाता। अरे पगली, चांद को साबित रहने दो। इसके शुमाल जुनूब में या मशरिक़ मग़रिब में कोई समत तो होगी। तुम अपने रब से कहकशाओं का रास्ता मांग लो, ये दर्द अच्छे वक्तों की ज़कात भी हो सकता है। नज़्म दुआ। मेरे अल्लाह, मुझे वो दिल दे दे जो ऐसा हो जैसा तू चाहता है। मुझे रास्ता दे दे, तासीर दे दे, अपनी मोहब्बत दे दे। नज़्म ज़ाविया शनास। जानते हो तुम मेरे लिए क्या हो? तुम कायनात के सारे रंग हो, मैं सहरा की सुनहरी रेत हूँ। तुम आसमान के सारे बादल हो, मैं तजरीदी आर्ट की आड़ी तिरछी लकीरें, और तुम मेरे ज़ाविया शनास। नज़्म साइड इफ़ेक्ट्स। लिविंग इन अ मॉडर्न सिटी। कितनी खुश्क साली है इस शहर में, ईमान और जज्बात उगते ही नहीं। अहद जदीद की कीमियाई बारिश है बस, और हरियाली बेबस। उस बारिश ने लोगों की अखलाकियात और रिश्ते घुला दिए हैं, जैसे सब बेमाया नमक हो। यहाँ सब लोग मैं और मैं की कैलोरी खाते हैं। लोगों बताओ, मेरे गांव को कौन सा रास्ता जाता है, मेरे अपनों तक कौन सा टिकट ले जाता है।
नज़्म दी हैप्पी फेस। जी चाहता है अपने आप को समेट के एक बोरी में बंद कर दूं और उस पे एक इमोजी बना दूं। नज़्म कजी। फिर मसला मोहब्बत है, मोहब्बत की कजी जो उसने की है। मेरा रद्द अमल मेरे रवैये से आया है। ये मसला मेरे हर तल्ख फ़िक्रे का मीडियम है। मेरे अंदाज की जारहियत मेरी टूट फूट की अक्कास है। मेरा रद्द अमल जो तुम्हारे लिए कोई अहमियत नहीं रखता, जिसे तुम एक कहकहे से मिटा देना चाहते हो, डिनाय कर देना चाहते हो। नज़्म तेज़ बारिश। ये तेज़ बारिश किसी जादुई साज की तरह दिल में धीमा धीमा इर्त्याश पैदा करती है। दिल में धीमा धीमा इर्त्याश पैदा करती है। फिर बारिश और उस इर्त्याश का तसलसल किसी और सैयारे का मंजर बनाते हैं, जहाँ मौसम राज करते हैं, जहाँ इश्क़ो जुनू रियाया हैं। नज़्म रब कायनात। लोगों के पास रब है, मेरे पास रब है। रब से ही सब है, सबका वो ही रब है। नज़्म मेरे सनम। मैंने तुम्हें चाहा है कलियों के मौसम में, बारिश से ज़रा पहले बादलों के मौसम में। मैंने तुम्हें चाहा है सर्दियों की पहली सर्द हवा में, ख़िज़ां की जर्दियों के इब्तिदाई अय्याम में। मैंने तुम्हें देखना चाहा है हर सुबह की नई किरणों के साथ। मैंने तुम्हें मांगा है अपने सोहने रब से। तुम मेरे ख्वाब की ताबीर हो, परछाई नहीं हो, सराब हो। तुम वो हो जो फ़कत मेरे हो, मेरी ज़ीस्त का खूबसूरत सच हो। और मैंने तुम्हें चाहा है फूलों के मौसम में, बारिशों के मौसम में। नज़्म आलूदगी। जहर फैल गया है मुझ में, जहर फैल गया है तुम में, या जहर फैल रहा है हम में। ये जो काले घूर बादल हैं, मीठी बारिश के नहीं, ये तूफ़ानों का संदेशा है। काले घूर बादल और तुम अपनी अना में रहना, मैं अपनी अना में हूँ। खाक उड़ती है, उड़ने दो। दिल दुखता है, दुखने दो। किसी का दिल में सोज नहीं है, सोज है तो ज़बां नहीं है, ज़बां है तो अल्फाज नहीं है। लफ्ज़ों के मिलने तक जज्बे ही बुझ जाते हैं। पल में तोला, पल में माशा, पर सोने मोल कुछ भी नहीं। न दिल तेरा न दिल मेरा, बस जंग ही जंग है सीने में। नज़्म भेद। एक दिया सलाई जब सारा खेत जला दे, तो समझ लो मोहब्बत सूख चुकी थी। नज़्म ये जो इश्क है ना, ये जो इश्क है ना, अर्ज़ो समा के दरमियान खींची उफ़ुक़ की लकीर सा है, जो दोनों को जुदा करता है या दोनों को मिलाता है। ये जो इश्क है ना, किसी दिन वजूद में आता है, फिर जवान होता है और एक दिन बूढ़ा हो जाता है। उम्रे रवा सा फ़ानी है। ये जो इश्क है ना, जो तुम कहते हो तुमको है, मुझे लगता है मुझको है। ये वक्त का ग़ुलाम है, या कातिल है या ढाल है, महकूम है या फिर बादशाह है। ये जो इश्क है ना, अगर ये बादशाह है तो उफ़ुक़ की तक़सीम से मावरा है, वक्त की क़ैद से आज़ाद है। तुम और मैं तो फ़ना हो जाएंगे। नज़्म एक ख़याल। सुच्चे मोती कहाँ टिकते, मेरा मन सीप नहीं हुआ। जज्बे नैसा नहीं हुए, मेरा तन सागर नहीं हुआ। नज़्म हुस्न। मैं हुस्न हूँ, मैं सोगवार हूँ, मैं अदब का एक मेयार हूँ। नज़्म बंदर बाँट।
हवा उसकी है, धूल मेरी, हिकमत उसकी है, भूल मेरी। आसमान उसका है, आफत मेरी, अमन उसका है, जंग मेरी। ये बंदर बाट वो करे या मैं, हम दोनों के पास यही रहता है। नज़्म। मोहब्बत यूं हमगीर है कि उसके हो जाने से कहानी बन जाती है, कि उसके न होने से कहानी बन जाती है। उसी के घटने बढ़ने से किस्से कहे जाते हैं। मोहब्बत यूं हमगीर है, मोहब्बत जो तुम ये लफ्ज़ कहकर पलट कर मुझको देखो तो उसी समय उसी जगह हीरे के हो जाओगे। ये तिलिस्म ही भारी है, तुम लाख चिल्ले काट लो, शबों रियाजत कर लो, इसी हिसार में तुमने रहना है। यही दायरा पनाह गाह है, मोहब्बत ही हमागीर है। धरती से महो महर तक उसी की सल्तनत है। मुतफर्रिक अशार। देर तक नहीं मिले तो बदगुमानियां बढ़ीं, मेरे दिल के शहर में भी यूं कहानियां बढ़ीं। बोझ जो भी दिल पे था वो क्यों कहा नहीं मुझे, तुम खामोश ही रहे तो ये निशानियां बढ़ीं। लोग मुझे एक ही रंग में देखना चाहते हैं और खुद वो चेहरा बदल बदल यूं सामने आते हैं। कुछ जज्बे इजहार की ख्वाहिश करते हैं, जैसे बच्चे प्यार की ख्वाहिश करते हैं। चुप रह रह कर देख लिया पर अब के हम हुज्जत और तकरार की ख्वाहिश करते हैं। मुझे तुमसे हमदम शिकायत बहुत है, बजा है कि तुम पे इनायत बहुत है। क्यों मांग कर खुदा से दिल भूला है दुआएं क्यों, खाकियों को देता है बेसबब सदाएं क्यों। रोशनी के दरवाजे की समत इशारा करती एक अहम शायरा। बरतानिया में उर्दू मेरा पीएचडी का तहकीकी मकाला था। इस दौरान दो ऐसे शायर भी सामने आए जिनके वालिदैन तो पाकिस्तान से नकल मकानी करके आए थे, मगर उनकी पैदाइश बरतानिया की थी। एक हफीज़ जौहर मरहूम थे और दूसरे तारिक मिर्ज़ा हैं, और दोनों के मुतालिक उर्दू अदब से वाबस्ता लोग जानते हैं कि वो न सिर्फ कादिरुल कलाम शायर हैं बल्कि दोनों अपना मुनफरिद उसलूब भी रखते हैं। बैरूनी ममालिक में अब काफ़ी तादाद में उर्दू ज़बान के ऐसे शायर और अदीब मौजूद हैं जो अवाइल उम्र में रोज़गार के सिलसिले में पाकिस्तान छोड़ गए और फिर ज़ाती मेहनत से उर्दू अदब में नाम पैदा किया। उनकी कसीर तादाद उर्दू की नई बस्तियों में बसती है, और अब तो ये बस्तियां भी कोई ऐसी नई नहीं रहीं। बरतानिया और उर्दू का 150-200 साला ताल्लुक़ है। इसी तरह अरब ममालिक, यूरोप और अमेरिका में कसीर तादाद में उर्दू बोलने वाले ऐसे लोग भी मौजूद हैं जिन्हें अपनी शनाख्त का मसला दरपेश है, और उन्होंने इसके लिए ज़बान के इजहार को वसीला बनाया हुआ है। उनमें एक नाम ज़हरा कमर का भी है जो आजकल अमेरिका में मुकीम है। ज़हरा का ताल्लुक़ एक अदबी घराने से है। उनके वालिद मोहम्मद तुफ़ैल कमर शायर हैं और 50 साल से जद्दा में मुकीम हैं। वो बहुत माहिर इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग हैं। वो जद्दा और सऊदिया की जानी पहचानी अदबी शख्सियत हैं। ज़हरा के भाई उसामा कमर भी शायर हैं और जद्दा में मुकीम हैं। ज़हरा ने कुछ अरसे पाकिस्तान में मौजूद अपने गाँव के स्कूल से तालीम पाई, फिर बकिया तालीम पाकिस्तान इंटरनेशनल स्कूल जद्दा और फिर अमेरिका से हासिल की। उन्होंने 7वीं-8वीं क्लास की उम्र में ही नज़में कहना शुरू कर दी थीं। पाकिस्तान स्कूल में उनकी उर्दू की उस्ताद मिसेस फ़िरोज़ा सईद ने उनके जौहर को पहचाना और उनकी हर मुमकिन रहनुमाई की। ज़हरा आजकल न्यूयॉर्क के सबसे बड़े हॉस्पिटल के साथ कैंसर रिसर्चर के तौर पर मुंसलिक हैं। वो अमेरिका में रहती हैं, मगर उनका दिल पाकिस्तान में धड़कता है और उर्दू में ज़िंदा रहता है। वो बड़ी शुस्ता उर्दू बोलती हैं। उनका शायराना उसलूब भी बहुत खूबसूरत है। उनकी शायरी का पहला मजमुआ कच्ची नींद के ख्वाब एक असर आगाह शायरा को सामने ले आया है। ज़हरा के इस मजमुए में उनकी गज़लें और नज़में शामिल हैं। नज़्म वो बड़ी सहूलत से कहती हैं और छोटे छोटे मिसरों में अपने जज्बात व एहसासात इस तरह समेटती चली जाती हैं कि नज़्म उनकी शख्सियत का आईना बन जाती है। ज़हरा कमर मोहब्बत करने वाली शायरा हैं
انہیں تخلیقی عمل سے محبت ہے اور اپنی تخلیق سے انس ہے۔ وہ اپنی کسی تخلیق کو غیر اہم یا کمتر نہیں سمجھتی، بلکہ ان کے نزدیک ان کی ساری شاعری اہم ہے، کیونکہ اسے زہرا نے خود تخلیق کیا ہے اور وہی اپنے فن پاروں کے تخلیقی جواز اور سماجی اہمیت کو بہتر سمجھتی ہیں۔ زہرا قلم برداشتہ لکھیں یا قلم سنبھال کے، فن و فکر کے گوہرہائے آبدار نمودار ہوتے ہیں۔ ان کے سوچنے کا انداز مثبت ہے۔ زہرا نظم کہیں یا غزل، ان کے مصرعے اور اشعار دل میں اتر جانے کی خصوصیت رکھتے ہیں۔ زہرا کی شاعری کومل، سچے اور کھرے جذبوں سے عبارت ہے۔ زہرا نے اپنے اس پہلے مجموعے کا نام کچی نیند کے خواب رکھا ہے۔ اس مجموعے کی ساری نظمیں انہی خوابوں کی طرح ہیں جو بار بار ٹوٹ جاتے ہیں اور کوئی گہری اور سچی تعبیر نہیں ہوتی، مگر ایک پیغام دے جاتے ہیں یا آدمی کو جھنجھوڑ دیتے ہیں اور آدمی اپنے افعال و اعمال کے متعلق سوچنے لگتا ہے۔ زہرا کی نظمیں پڑھ کر بھی قاری کچی نیند کے خوابوں میں بار بار چونک اٹھتا ہے۔ ان نظموں میں کھنکدار ہنستی ہوئی زہرا انہیں ایک پیغام دیتی ہوئی نظر آتی ہیں۔ زہرا کو اپنے خواب بھی بہت عزیز ہیں اور وہ انہی کے ساتھ جینا چاہتی ہیں، کیونکہ ان کی شاعری جس روشنی کی سمت کھلتے دروازے کی طرف اشارہ کرتی ہے وہ انسان کے بہت قریب ہے، شہرک سے بھی زیادہ قریب، بس اسے اندر جھانکنے اور وہ راستہ اختیار کرنے کی ضرورت ہے۔ ڈاکٹر اسد مصطفیٰ، ایسوسی ایٹ پروفیسر، FG ڈگری کالج، واہ کینٹ۔